अर्जुन का बात लेके हम लोग में एकत्रित हुए हैं। हम लोग जितना भी आदिवासी लीडर लोग यूथ का और एल्डर ग्रुप का, उसने जो बात बोला है ইমান বাৰ ইয়াতে মিটিং আহিছে আমি দেখিব পাইছো সিহঁতে কি কৰে লেকাঙৰ পৰা এক বাছ উঠাই লৈ আনিব নামচাইৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব পিয়ঙৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব আৰু কি ক'ব এইটো বটুমচা মানুহ ইমান চাকৰি আছে চাওক বুলি ক'ব মিছা কথা আপোনালোকে কেতিয়াও এইটো চাই ভয় কৰিব নালাগে। हम लोग खुद गायन में गया था और अच्छा से हम लोग मीटिंग वूटिंग करके आया, तो हम लोग पीएम का आदमी क्यों ले जाएगा? पीएम का आदमी से हम लोग का क्या मतलब है? वो एक अलग कॉन्स्टिट्यूंसी है, हम लोग बड़डुमसा कॉन्स्टिट्यूंसी का आदमी हम लेके गया था। जितना भी हम लोग गया है वहाँ सब हम लोग का बड़डुमसा डायन का आदमी था, तो वो क्यों झूठ बोलेगा ऐसा? ये तो हम लोग को ठीक नहीं लग रहा है ना। एक पॉलिटिकल लीडर होकर ये सब नहीं बोलना चाहिए। वो एक रूलिंग गवर्नमेंट का आदमी है, क्यों झूठ बोलना है ये सब? अर्जुन को मैं बोलना चाहता हूँ कि ये बात बंद करना है उसको। आदिवासी को क्या बुड़बक बना रहा है वो? क्यों पॉलिटिक्स खेल रहा है वो? लीडर को शोभा नहीं देता है ये सब, सीनियर लीडर को। अभी देखिए एक वो जॉब कार्ड कितना बनाया, राशन कार्ड कितना बनाया, सीजे सीट कितना दिया, वो बोलना है ना। वो डेवलपमेंट की बात ही नहीं कर रहा है वो सिर्फ एजेंसी में बात कर रहा है हम लोग। क्यों ऐसा बोलना है उसको? क्या परमान है उसका पास में? हम लोग का कोई पियोंग से लेके गया या डायन क्या बोलता है नामसाई से लेके गया, उसको प्रमाण देना पड़ेगा। हम लोग क्यों लेके जाएगा वो? क्यों झूठ बोल रहा है वो? और हम लोग का देखिए वो एक इतना अच्छा लीडर है, तो हम लोग का खेरेमुड़ा में एक बार बोला था पंचायत हॉल में, चेयर देगा, फैन देगा, सब झूठ। अभी बिरसा मुंडा का नाम से भी कुछ बात कर रहा है वो लोग। ये सब आदिवासी को बुड़बक बना रहा है ना, ये तो नहीं होना है। हमको तो अच्छा नहीं लग रहा है। हम लोग का पूरा पब्लिक को बेवकूफ नहीं बनाना है। उसका लीडरगिरी खत्म हो गया, अभी उसका चाल नहीं चलेगा इसमें। धन्यवाद, मैं इतना ही बोलता हूँ। पहले तो मैं वही कहना चाहता हूँ कि जब डूबता हुआ आदमी जब सहारा लेने के लिए जब आता है, तब उसको जो मिलता है वो पकड़ता है। तो इसी का वजह से हम लोग को सुनाई मिला है कि कोई कोई आदमी हम लोग লেকাঙৰ পৰা এক বাছ উঠাই লৈ আনিব নামচাইৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব পিয়ঙৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব আৰু কি ক'ব এইটো বটুমচা মানুহ ইমান চাকৰি আছে চাওক। लेकिन हम खुद बोलते हैं अगर हम लोग लेकांग और नामसाई एक बड़ुमसा आदमी हम लोग को पहचान नहीं पा रहा है, तो वो आदमी कहाँ का है? यह बहुत ही दुख का बात है। और जैसे कि हम लोग डायून में गए थे, वहाँ में इतना दिन हम लोग कैंपिंग किए, अराउंड 9-10 डेज़ किए। और जब भी हम लोग गए, हम लोग का पीछे में अराउंड 10 और 20 आदिवासी यूथ, एजुकेटेड यूथ वो लोग का साथ में था। हम लोग का निप कमिंग का सार का साथ में था। लेकिन जब कल परसों जो रूलिंग गवर्नमेंट का साथ में गए हैं, वो लोग का पीछे में कितना आदिवासी एजुकेटेड यूथ है हमको दिखाए। ये सबसे बड़ा पॉइंट ये है। वो लोग सिर्फ एक दो जाके हाँ वो लोग लेकांग का है, नामसाई का है, ये सब बोलने से नहीं होगा। सम पीपुल आर लिटरेट बट नॉट एजुकेटेड। ये हम बोलना चाहते हैं कि यूथ जाता है तो जो डेवलपमेंट किया है उसका पीछे में जाता है। अगर आपको पॉलिटिकल का कहीं पे आपको भाषण देना है, तो जो गवर्नमेंट जो किया है उसको दर्शाना है कि हाँ ये गवर्नमेंट इसने ये किया है, आपके लिए ये किया है, आदिवासी के लिए ये किया है, हाजोंग के लिए ये किया है, चकमा के लिए ये किया है। लेकिन वो सब बात तो हम लोग कभी भी नहीं सुना है। सिर्फ सुना है हाँ उसका अगेंस्ट ऐसा है वैसा है। क्या ऐसा पॉलिटिक्स खेला जाता है? जो भी बात बोलते हैं हम लोग को लेकांग नामसाई का, मुझसे मैं पूछना चाहता हूँ क्या ऐसा पॉलिटिक्स खेला जाता है? व्हाट आर यू टीचिंग टू योर सीनियर, टू योर जूनियर? तो इसीलिए मैं ज़्यादा कुछ तो बोलना नहीं चाहता हूँ। लेकिन हाँ जो वो लोग कर रहे हैं वो लोग उनसे हम भी सीख रहे हैं। ये ज़्यादा दिन वो दूर नहीं जब हम लोग एक साथ में एक कर दिखाने के लिए एक जज्बा है वो हम लोग करेंगे। तो इतने ही कह के मैं सबको नमस्कार कहता हूँ। जे काली जोंटू अर्जुन मुंडा जोंटू स्पीच डाउनटे दिसे जे आमार आदिवासी बिलाक लेकांगर पर লৈ যায় नामसाई पर লৈ যায় বুলি ही एलिगेशन लगाइছে। লেকাঙৰ পৰা এক বাছ উঠাই লৈ আনিব নামচাইৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব পিয়ঙৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব আৰু কি ক'ব এইটো বটুমচা মানুহ ইমান চাকৰি আছে চাওক। সেইটো अर्जुन मुंडा प्रमाण देखाब লাগে যে হি কোনটো লেকাঙৰ পৰা লৈ গৈছোঁ, কোনটো নামচাইৰ পৰা লৈ গৈছোঁ, কোনটো আমাৰ আসাম পৰা লৈ গৈছোঁ, সেইটো তাক দেখাব লাগে। হি অকল মুখৰ পৰা ক'লে নহ'ব। আজি কি আদিবাসী হি বৰডুমচা ইউথবিলাক চিনি নাপায় নেকি? আজি আদিবাসী লিডাৰ যোনটো ডাউন বৰডুমচাৰ সি চিনি নাপায় নেকি? সি আজি মিছা পলিটিক্স খেলিব সি বন্ধ কৰক। আৰু ৰাইজে জাগিছে, ৰাইজে আজি বুজি পাইছে। আজি সি কেলে মিছা কথা ক'বলগীয়া হৈছে কি আজি সি আদিবাসী ইউথবিলাকে ধৰি ৰখাব পৰা নাই।
আদিবাসীবিলাক সি একতা কৰিব পৰা নাই, সেইকাৰণে আজি ডায়ুনতে যাই সি মিছা কথা কৈছে। তো সেইকাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট আছে যে সি মিছা পলিটিক্স নাই কৰক। আজি আদিবাসীৰ কাৰণে সি লিডাৰ হয় যদি সি ছ'চাইটিৰ কাৰণে কথা পাতক, ডেভেলপমেণ্ট কাৰণে কথা পাতক, যে আদিবাসীৰ কাৰণে সি আমাৰ কি কৰি দিছে। আজি চামলুঙে 5 বছৰ আমাৰ এটা হোতাবি পোৱা নাই আমাৰ গাঁৱৰটো আদিবাসী ছ'চাইটিৰ কাৰণে। আমি আদিবাসী ইউথ হৈ এইটো আমি কুৱেশ্যন কৰোঁ, জেনেৰেল ডেভেলপমেণ্ট ৰাস্তা পদূলি হৈ থাকিব, আমাৰ ছ'চাইটিৰ কাৰণে সি কি কৰিছে সেইটোহে আমি কুৱেশ্যন কৰোঁ। তো আমিকে বেয়া লাগিছে আজি সি আমাৰ এলিগেশ্যন লগাই আছে যে লেকাঙৰ পৰা লৈ গৈছে, নামচাইৰ পৰা লৈকে অসমৰ পৰা লৈ গৈছে আদিবাসীবিলাকে সিহঁতি মিটিং কৰি আছে বুলি। তো আজি চাই লওক, আজি আদিবাসীবিলাক সি চিনি নাপায় যদি চিনি লওক। মোৰ নাম মহিন্দৰ উৰাং হয়, মই ইমানেই ক'ম, নমস্কাৰ। আদিবাসী 3টা ৰলিং লিডাৰ আছে আৰু ইহঁতৰ নাম অৰ্জুন মুৰা, পূৰ্ণ গোৱালা আৰু জীৱন খাৰিয়া। এই 3জনটো আমাৰ যিটো নেকি আদিবাসীৰ বিষয়লৈ যিবিলাক নেকি আমাৰ চুকে কামে গাঁও অৱস্থা, যি নেকি দুৰৱস্থা গাঁওবিলাক, ৰাস্তা ঘাট নাই, এইবিলাকৰ নিমিত্তে তেওঁবিলাক চোৱা নাই। কিন্তু আদিবাসী যোৱাকালি যিটো ডাইঙত মিটিং হোৱাটো, যাতে তেওঁবিলাক কৈছে যে কি অসমৰ পৰা ক'ত লেকাং পৰা ক'ৰবাত কি পিয়ঙৰ পৰা এইবিলাক মিছা কথা গাই আছে। কিন্তু এইবিলাকতো গাব নালাগিব। আদিবাসীৰ বিষয় লৈ ইহঁতি ভাবিলে কোনেও লিডাৰ বুলি এতিয়াও কোনে লিডাৰ বুলি ভাবিব যদি আদিবাসীক যদি নাচায়। এইবিলাক যিবিলাক নেকি পিছপৰা আদিবাসী ৰাইজে যিটো অৰুণাচলত যিবিলাকে বসবাস কৰি আছে, এইবিলাক যিমানে দুখ কষ্ট ভুগি আছে এইবিলাকৰ কাৰণে চাব লাগিছিলে। কিন্তু 5 বছৰ আজি পাৰ হৈ গ'ল। আজি কি কৰিছে অৰ্জুন গোৱালা আৰু খাৰিয়াই। তো এইটো কাৰণে আমি যথেষ্ট তেওঁবিলাক যে যি গাবলৈ আমি আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ইহঁতক বাধা কৰিছোঁ। আমাৰ লগত যাতে যেনেকৈ হওক আমি নিকামিন আমি এতিয়া ছাপোৰ্ট আছোঁ। আমি গোটেই আমাৰ বৰডুমছা চাৰ্কুল এৰিয়াৰ যিমানেই আদিবাসী ৰাইজে আমি একটা ইউনিট হৈ আছোঁ। কিন্তু আমি এই আগন্তুক আহি থকা 2024 আমি জিকিবলৈ আমি সক্ষম আছোঁ। তো এইটো কাৰণে আমি বিশেষকৈ আমি তেওঁবিলাকক অনুৰোধ কৰিছোঁ, এইবিলাক যি গাবলৈ কাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা তেওঁবিলাকক বাধা কৰিছোঁ। আৰু নিশ্চয় আপুনি নিশ্চয় দেখিছে অসমৰ মানুহ বা লেকাঙৰ মানুহ বা পিয়ঙৰ মানুহ হ'লে আপোনাক নিশ্চয় আপুনি আমাক দেখাব লাগিব। আৰু যিবিলাক গাঁও ডেভেলপবিলাক যদি আপুনি কৰিলে আপোনাক আমি লিডাৰ স্বৰূপে মানিব আছিলে। কিন্তু আজি আপুনি লিডাৰ নহয়, আপুনি একজন পরচর্চাকারীহে হয়। आज हमने का जोनटा अर्जुन जोनटा हमने के जोनटा এখন বলতে है ওটা बात तो हमने के दुख लागत है, काहे को बोले नहीं लगी। जोनटा এখন हमने डाइंग में जा रही, मैं भी जा रही, हमने जितना हमने लीडर सब सब यहाँ देखो था। तो एटा बात तो अर्जुन का हमने के बोले नहीं लगी जे लेकांग से आनले, कहाँ नामसाई से आनले, कहाँ आसाम से आनले, उठा तो नहीं लगी। तो हमने बस से हमने यहाँ हमने राजानगर से हमने उठ के जाए सभी कोई, और एक आदमी हमने के जे बाहर के नहीं रहे। और अर्जुन जे बोलत है जे लेकांग से आए हैं, कहाँ नामसाई से आए हैं, कहाँ आसाम पियोंग से आए हैं, कहाँ से आए हैं, एटा बात तो झूठा लगे मतलब माने जे एटा एकदम गलती लगे। हमने तो सबके चिन्हिला, अर्जुन भी हमने जाने ला, मैं तो मकान का सोहन गोला लगी वो भी जानला मोके। किंतु एटा बात तो गलत लगे, गलत के कारण से मोके भी दुख है। जोनटा हमने आहन हिया जोनटा हमने लीडर सब आहन हमने सबके दुख पाथी खातिर एटा बात तार गलत लगे, गलत तो नहीं हक लगी। हाँ, और हमने मकान टंग में देख हमारे मकान टंग में आज हमारे राशन कार्ड कोटा बना दिले। हम अर्जुन सर एक रनिंग कैरेक्टर लीडर लगे, आज जीतले। पहले रहे नित काम नहीं कर रहे, वहाँ फाइट के निकल के सामने सार संग ज्वाइन हो के जोनटा हमने के जोनटा राशन कार्ड सब जोनटा हमने पाली उसका भी हमारे कटाई जाता है। एन जब कार्ड रहे उटा भी हमारे कटाई जाते हैं। हैं तो लीडर सिस्टम तो लीडर सिस्टम काम करे लिए हमने कितना यूनिट हमने मकान में कितना यूनिट टिंग दिले, हमने निकम साल में कितना दे रहे हमने के कितना फैसिलिटी दे हमने कितना एन रास्ता जोनटा हमने के जोनटा मकान टंग जोनटा है आगे ढाई रन से कदा गुदा हो गए, बर्बाद हो गए। कम से कम एक बार तो कम से कम साथ हमने के अर्जुन सार बोलते मतलब अर्जुन सार कम से कम जीतल लगे, पूर्ण सार के जीतल लगे, खड़िया हम सार जीतल लगे। एक बार तो मकान टंग में आके देखे रहे कम से कम की होते हैं मकान में नहीं होते हैं। एन जो समय पहुँच गए तक जे आई के मकान में बोली हाँ हमने भाल लगी एटा करब ओटा करब ओटा तो कोनो मतलब नहीं है। लेकिन 5 बছর এখন बीत गए, बीते गए, 1-2 महीना बाकी है। तो वो टाइम में आई के देखे रहे एन एक हम वहाँ बस्ती में आके की बोल के कैंपिंग करबी अर्जुन सार और पूर्ण हमारे गोला सार और हमने खड़िया सार हमने की बोल के हमारे बस्ती में कैंपिंग करी। तो हमने भी देखो इटा की वस्तु हमने के मकान टंग में दिले तब तो हमने देखो तब जाके यहाँ कैंपिंग करे पारी सार हमने के नाले नहीं पारी हमारे बस्ती में मकान टंग में ढुके हमने अर्जुन सार के नहीं लगी। हम डायरेक्ट बात बोलती मैं मोके बे पहले पाक अर्जुन सार पूर्ण गोला सार हमने के मैं अतरे बोल के मैं नमस्कार जना था।
टीम हो कि हर गाँव पर आम बरदुमसा सार्कुल डायन बरदुमसा सार्कुलर आमी सब कथा पाति कि आमी एकटा हो कि आज आमी समाजर काम करिब कारणे आगबाड़ी उलाई आहिसूँ। আজি एखेते अर्जुन भाई जोबार के पुण्य गोवालाई भले पुण्य गोवाला भाई डायरेक्ट कले जे ना बोले नामसाई लेकांग परा मानु उठाइसे कोन मानुटो अकड़ा आसे और आमार कारणे कोने गाड़ी उठी किने जाबो एने कोनोबा जाय नेकी अरे आमी कि बेलेग मानु के लई किने जाम नेकी আজি भी तो जोआ काली के कले जीटो अर्जुन भाई एटू कथाटो की कथा कले ही अरे आमार बरदुमसा मानुक ही चिनी नापाय नेकी आमी सबटो बरदुमसार मानु आसिलुं कोनटो मानु आसिले बाहर परा যদি हसा হয় एखेते आहि किने देखाওক आमी तो इमान विश्वास पढ़ा लिखा शिक्षित आमार समाजर कारणे चाब কৈ किने भाबिसिलुं एहेति तो इतना डायरेक्टली की सन्देश दिसे आमार आदिवासी समाजके एनेका नेকি समाज डेभलपमेन्ट करिब कारणे एखेते आगबाढ़िसे हेतु कारणे आमाक अर्जुन भाई और पुण्य गोवाला एहेति आमी हसा मिसा की হয় एखेति एक बार आमार ओसरत देखाब लागे এই মানুহকেইটা আপোনাবিলাকে লৈ আহিছিলে এইটো গাড়ীত আনি কিনে এনেকা কৰিছিলে বহাইছিলে মিটিং পাতিছিলে এখেতে দেখাব লাগে আমাক আমি ভাল হিসাবত কৈছোঁ নহলে এনেকা কথা মিছটিয়া কথাবোৰ আমাৰ সমাজক ভাইৰেল নকৰক নেদেখাওক তাহেতি তো ইজ্জত নাইকিয়া কথা কৈছে তার তো নিজৰ ইজ্জত নাইকিয়া হৈছে দেখাব কলে এখেতি অৰ্জুনে দেখাব পাৰিব নেকি গোৱালাই দেখাব পাৰিবি নেকি तो देखाई चाचुन हसा मिसा की है दूध का दूध पानी के पानी हम देखाई चा यदि तहती समाजर काम करा मानु हले डेभलपमेंट देखा भाई डेभलपमेंट देखा आगफाले आई जा उलाया डेभलपमेंट देखा तो मैं बर बेसि नकम आमी जीटो आसों मैं भी दुख पाइसूँ आमार समाजो दुख पाइसे आज जिमान मानु आमी आसिलुं आमार डायन बरदुमसार मानु जीटो आमी आमार नदी हिपार तो हिफाले प्रोग्राम हल एखेते हिफाले थाकिले आमार जीटो आमार एटो बरदुमसा नडिहिं बुढ़ीडिहिं इफाले नडिहिं इफाले जिकिटा आसुं आमी तो आमार बिचत तो आमी प्रोग्राम पातिसुं भालके आमी पाति किनी सब राइज के आमी दले बोले होई किनी आमी जीटो करम परब मानालुं आमी भालके मनाइसुं इयाते ना आसामर मानु आहिसे रातिर कथा तो कब नोवारे कोनोबा फुर्तित आहिब पारे जाबो पारे हेतु नकওঁ किन्तु एखेते जे आमार प्रोग्रामत जीटो इते आसामर मानु लेकांगर परा नामसाई परा কৈছে एटु मिसटिया হয় तो एनेका मिसा कथाटो नকক যদি সমাজৰ কাৰণে ভাল কাম কৰিব ডেভেলপমেন্ট কৰিব কাৰণে ওলাইছে তেতিয়া ভাল কথাটো পাতিব লাগে।